आखिर मूवीज में साउंड इफेक्ट बनते कैसे हैं? सबसे पहले मूवीज में ज़ॉम्बीज बाइट की जो आवाज होती है वो इतनी सिंपल होती है कि आप भी बना सकते हो, पर आपने कभी सोचा नहीं होगा। सिंपली वो टमाटर खाते हुए व्यक्ति की आवाज को रिकॉर्ड कर लेते हैं और ज़ॉम्बीज बाइट की आवाज बन जाती है। नेक्स्ट, ये जानकर शायद आप चौंक जाएंगे कि मूवीज में जो बारिश की आवाज होती है एक्चुअली में वो बारिश की आवाज होती ही नहीं है। एक्चुअली में वो तो बैगन को फ्राई करने की आवाज होती है। अगर यकीन नहीं हो रहा है तो ये सुनो। नेक्स्ट, क्या आपने कभी सोचा है कि मूवीज में जो हड्डियों के टूटने की आवाज होती है वो कैसे रिकॉर्ड की जाती है? दरअसल ये हड्डियों के टूटने की नहीं बल्कि सब्जियों के मोड़ने की आवाज होती है।